What is up everyone? I hope you're all doing great. I'm Shandeen and I am back with another unboxing video. तो आज हम रेड ड्रैगन के कीबोर्ड डाइस 2 की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। तो बहुत ही यार ये मुझे कीबोर्ड पसंद था, बहुत देर से मैं सोचा था यार इसको बाय करने के लिए। तो फाइनली आई बॉट इट। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले इफ यू न्यू ऑन माय चैनल प्लीज सब्सक्राइब इट एंड टर्न ऑन द पोस्ट नोटिफिकेशंस। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स अनबॉक्स दिस ब्यूटी। तो ख़वातीन और हज़रात, इसका जो बॉक्स है वो कुछ इस तरह का दिखता है। इसकी फ्रंट साइड, इसकी बैक साइड, यहाँ पे सारी उसकी डिटेल्स मेंशन है, कितने RGB कलर्स हैं, सब चीज़ें। अब कीबोर्ड को जब बॉक्स से निकालते हैं तो वो कुछ इस तरह दिखेगा। ये देखिए, कीबोर्ड जब आप बॉक्स से निकालेंगे तो वो आपको इस तरह एक मखमल के कपड़े में लिपटा हुआ मिलेगा, जिसके साथ आपको एक रेड ड्रैगन के लोगो का स्टिकर मिलेगा और कीबोर्ड का मैनुअल मिलेगा। कीबोर्ड के मैनुअल में और मेरे में एक चीज़ कॉमन है, हम दोनों जिंदा तो हैं लेकिन चलती फिरती मैयतें हैं। बहुत खराब जोक था। तो इसको किसी कोने में फेंक देते हैं। अब हम कीबोर्ड को निकालते हैं बाहर। वाह जी वाह, वाह जी वाह यार, इसकी तो फीलिंग बड़ी अच्छी आ रही है। ओह माय गॉड, ये देखिए, बहुत ही मज़े का फील। इसकी जो फिनिशिंग है मुझे तो बहुत पसंद है ये। और ये साइड पे इसकी RGB पूरी उन्होंने की हुई है, पूरे कीबोर्ड के कॉर्नर्स पे सब तरफ पे। मेन यार ये मैंने लिया ही इसलिए था कि RGB मुझे इसमें बहुत ज़्यादा मज़े की। तो और इसकी जो वायर है वो भी काफ़ी हाई क्वालिटी वायर है, मुझे तो पर्सनली बहुत पसंद आई। अब इसको खोलते हैं और जल्दी से इसकी बत्तियां चेक करते हैं। अच्छा जी, तो ये मैंने ऑन कर दिया यार। मुझे इसकी RGB जो है ना पर्सनली इतनी ज़्यादा पसंद नहीं, मुझे चाहिए थे स्टील कलर्स, लेकिन ये लुक इसकी बहुत कूल है। और इसके मैं आपको लाइट्स चेंज करके दिखाता हूँ। अच्छा, इंसर्ट से जो है आई गेस ये ब्रीदिंग वाला, ये ब्रीदिंग इफेक्ट है जिसमें कलर्स चेंज करता है, और वो सब 7 कलर्स हैं आई गेस इसमें। वहाँ 7 कलर्स हैं जो ये चेंज कर रहे हैं। अब अगला इफेक्ट, ये जो मेन चीज़ है ना, ये मुझे बहुत ज़रूरी चाहिए यार, जो सिंगल कलर हो, आप अपनी मर्ज़ी से उसको चेंज कर सकते हो। वो ये तो सब कलर्स में बहुत मज़े कलर। ये भी बहुत औसम है, ब्लू, ये येलो है और वाइट में भी। आपको ये दिखाता हूँ उठा के भी। इसकी जो ये बैकलाइट है ना, जो इसकी कीज़ है वो ट्रांसपेरेंट है, जो बैकलाइट की वजह से फिर तो जिस भी कलर में जाती हैं तो वो बहुत औसम दिखती है। ये देखें, और ये इसका साइड से फिनिश बहुत ही मज़े की कूल लुक है यार इसकी, बहुत मज़े। तो आप बात करते हैं कि ये मैंने कहाँ से लिया। ये मैंने रेड ड्रैगन की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया। इसकी जो प्राइस थी वो डिलीवरी चार्जेस के साथ मिला के 3880 रुपीज़ थी, और जो इसका डिलीवरी टाइम था वो मुझे 3 दिन में डिलीवर हो गया था। और मुझे पर्सनली यार ये कीबोर्ड बहुत ज़्यादा पसंद आया, और स्पेशली जो इसकी RGB लाइट्स हैं वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि मैं ढूंढ रहा था कीबोर्ड ऐसा जिसमें स्टिल कलर्स हों, जो फिर मैं अपने कलर कोई भी जो मैं कॉम्बिनेशन बनाता हूँ उसके साथ मैच कर सकूँ। तो इसलिए मुझे ये कीबोर्ड बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो ये थी यार आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, और बाकी अपना ख्याल रखें। बाय बाय, पीस।